YouTube चैनल हेल्थ टिप्स ज्ञान इन हिंदी में आपका स्वागत है। आज के वीडियो में हम जानेंगे कि सर्दी, जुकाम, खांसी जैसी समस्याओं को कैसे घरेलू इलाजों के द्वारा ही दूर किया जा सकता है। मगर उससे पहले हम आपको बता दें कि अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ अभी सब्सक्राइब कर लें। इसके लिए वीडियो के नीचे एक रेड बटन दिया गया है। इससे आप हमारे द्वारा दी गई जानकारियों की अपडेट्स पा सकते हैं। दोस्तों, ठंड लगने से, गर्म खाने के तुरंत बाद कुछ ठंडा खाने से और अन्य कारणों से गले में कुछ बैक्टीरिया सिमुलेट हो जाते हैं, जिससे गले और श्वसन तंत्र में इन्फेक्शन हो जाता है और इसके कारण गले में कफ जमा हो जाता है और खांसी जैसी समस्या हो जाती है। सर्दियों के मौसम में तो ये बीमारी आम हो जाती है और लगभग हर व्यक्ति इससे परेशान रहता है। गले में बलगम यानी कफ जमा हो जाना, सांस लेने में तकलीफ, बुखार होना, खांसी आना, सर में दर्द, नाक बहना इत्यादि सर्दी जुकाम होने के लक्षण हैं। वैसे तो मार्केट में कई कफ सिरप मौजूद हैं, लेकिन उनमें बहुत से केमिकल होते हैं और उनके इस्तेमाल से बहुत नींद भी आती है। हम आपको ऐसे नुस्खे बताएंगे जिससे आप खांसी, लल्लत, जुकाम जैसी समस्याओं को दूर कर सकते हैं। तो सबसे पहले जानते हैं खांसी जुकाम होने के कारण। बारिश में भीग जाना, कोई गर्म पदार्थ जैसे चाय इत्यादि के सेवन के तुरंत बाद ठंडा पानी पीना, व्यायाम करने के तुरंत बाद या फिर बाहर धूप में से आने के बाद अगर आप ठंडा पानी पीते हैं या कूलर या एसी के सामने बैठते हैं तो इससे भी हमें खांसी और जुकाम हो जाता है। किसी ऐसे व्यक्ति के संपर्क में आने से जिसको खांसी या जुकाम हो, बैक्टीरिया सांस के साथ शरीर के अंदर चले जाते हैं और हमें भी रोगी बना देते हैं। सर्दी लग जाने से और मौसम में आने वाले बदलावों के कारण नज़ला जुकाम हो जाता है। तो दोस्तों, हम आपको ऐसे उपाय बताने जा रहे हैं जिससे आप घर में मौजूद चीज़ों से ही आसानी से नज़ले जुकाम का और खांसी का इलाज कर सकते हैं। उपाय 1, तुलसी के पत्तों का रस तथा अदरक के रस में शहद मिलाकर चाटने से खांसी में आराम मिलता है। उपाय 2, 1 टुकड़ा अदरक और थोड़ी सी काली मिर्च लें और उसको कूट लीजिए। फिर इसको 2 चम्मच शहद में अच्छी तरह से मिला लें। इस मिश्रण को दिन में 3 बार सुबह, दोपहर और शाम 1 चम्मच खाना है। और याद रखें दोस्तों, इसको खाने के आधे घंटे बाद कुछ ना खाएं और ना ही पानी पिएं। उपाय 3, इसी तरह लहसुन भी बैक्टीरिया को मारने में बहुत कारगर है। लहसुन की कुछ कलियां कच्चा ही खाने से गले में जमा बलगम हट जाता है। उपाय 4, खांसी होने पर गुनगुने दूध में हल्दी डालकर पीना चाहिए। हल्दी एक प्राकृतिक एंटीऑक्सीडेंट है जो कि बैक्टीरिया को मारता है। उपाय 5, खांसी जुकाम होने पर दिन में 3-4 बार 1 चम्मच जीरे को चबा चबा कर खाइए। इसमें मौजूद गुण आपको सर्दी जुकाम होने से बचाएंगे और आपका इम्यून सिस्टम भी मजबूत होगा। उपाय 6, गुनगुने पानी में नमक मिलाकर गरारे करने से भी खांसी जुकाम में राहत मिलती है। इन उपायों के साथ ही आपको कुछ सावधानियां भी बरतनी हैं, जो कि इस प्रकार हैं। कफ होने पर गुनगुना पानी पीना चाहिए और चिकनाई वाले खाने का सेवन बिल्कुल नहीं करना चाहिए। उन चीज़ों को ना खाएं जिनकी तासीर ठंडी होती है, जैसे दही, लस्सी, चावल इत्यादि। ज़्यादा से ज़्यादा तरल पदार्थों का उपयोग करें, जैसे सूप, पानी। इससे आपका शरीर डिहाइड्रेटेड रहेगा। ठंडा पानी बिल्कुल ना पिएं और अपने शरीर को गर्म रखने के लिए गर्म कपड़े पहनें। तो ये थी हेल्थ टिप्स ज्ञान इन हिंदी की आज की वीडियो, जिसमें हमने आपको खांसी जुकाम से बचने के और उनका इलाज करने के उपाय बताए हैं, जिन्हें अपनाकर आप इस समस्या से छुटकारा पा सकते हैं। अगर आपको ये जानकारी पसंद आई है तो प्लीज़ ये वीडियो लाइक कीजिए और हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिए। आप ये जानकारी अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर कर सकते हैं। धन्यवाद।